थोड़ा हल्का पिकअप दो। तो फिर इसका अंदर से एक आवाज आता है, घर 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 घर, देखें साउंड। देखते हैं इसका अंदर कौन सा बेरिंग टूट गया। लोग अभी इंजन खुलते हैं, इसका फुल इंजन खुलना पड़ेगा। तो फिर इसका टैंक खुल दे, अब अंदर ले आए, पूरा इंजन को उतार लेते पहले बॉडी से। तो फ्रेंड्स हरा नाट बोल जो खुल लेते, पूरा बॉडी से उतरना पड़ेगा। पैकेट को भी खुल लेते। सेल्फ का अर्थ का तार हो गया ना पड़ेगा। क्लास केबल भी खोल लेते हैं। उतारो। तो फिर इंजन अभी बॉडी से अलग हो गया। तो फिर बाइक को बाहर में रख देते, इंजन यहाँ पे अंदर में। तो फिर मैग्नेट का बोल्ट सब खुलते हैं। 8 नंबर का बोल्ट होता है। पहले मैग्नेट खोल लेते हैं, मैग्नेट का बाद किला सेट खोलेंगे, तब जाके किला सेट खोलने के बाद हेड बोल्ट उतारेंगे। हो सकता है बाहर से हो जाए, ये तो 90% हम लोग को शक हो ही गया, इंजन खुलना ही पड़ेगा। तो जाम हो गया। निकल गया 3, 6, 8 निकल गया बोल्ट। मैग्नेट कवर निकाल ले। सेल्फ का पीनियम निकाल लेते। ये सेल्फ का पीनियम हो गया। एक वाशर इधर, एक वाशर इधर है। ऐसे बैठ गया। मैग्नेट भी खुलना पड़ेगा, ये खुल लेंगे अभी हम लोग। फिर प्लग का सॉकेट फंसा लेते हैं यहाँ पे। से खुलना पड़ता है, निकाल लेते हैं। फ्रेंड तो हम लोग दोनों टायर लेवर से थोड़ा चार के रखें। अभी यहाँ पे 19 नंबर की गुटी नाट फंसा हुआ है, इसमें थोड़ा हाथुड़ा मारेंगे और निकल जाएगा ये। निकाल लो। तो फैन खुल चुका है। फिर मैग्नेट निकल गया, ऐसे ही खुलते डिस्को का मैग्नेट।
कॉइल सब खुल लेते हैं। तो किक भी हम लोग अभी निकाले, पहले निकाल सकते थे ताकि जब वीडियो करते तो पूरा देखा देते। नाट सब हम खुल ले, खाली उठाना पड़ेगा। हाँ, ग्लास चेम्बर निकाल ले। इसकी 8 नंबर के 6 बोल्ट है, इसे निकाल लेते हैं। काट के बना देते नहीं तो बहुत बड़ा हो जाएगा, टाइम भी लगेगा, 2 आदमी हैं हम लोग। खुलो जल्दी खुलो। तो सर गियर साफ सब निकाल लेते हैं हम लोग अभी। निकालो। तो सर गियर साफ भी निकल गया। अभी बाहर का सामान सब देख ले, इधर से मालूम नहीं चला। अभी हेड ब्लॉक निकाल लेते हैं जल्दी। तो उसमें इसका हेड निकाल लेते हैं। टाइम इंजन के इसको वेट भी निकाल लें हम लोग। पिस्टन निकालना नहीं चाहिए, यहीं पे फंसा के रख देंगे। हम लोग पिस्टन को नहीं बाहर निकालेंगे, यहीं पे रख देंगे सिलेंडर के अंदर। तो फ्रेंड्स सिलेंडर भी हम लोग निकाल लें। इधर सिलेंडर रख दिया। अभी मेन पल्ला खोलना है हम लोग को। सिर्फ मेन पल्ला करना तो खोल देंगे, 8 नंबर की बोल्ट होता है। तो फ्रेंड्स अभी 8 नंबर की बोल्ट खुल ले मेन चेम्बर का। आप पल्ला को हटाएंगे इससे, हथौड़ा मारो। तो फ्रेंड ये बेरिंग जो है ये जाम हो जाता है, जैसा फिर है जहाँ हम पेट्रोल से वॉश करते हैं। तो फिर देखिए आवाज निकलता है, खर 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 खर। ये बेरिंग का फॉल्ट है। इसका जो अंदर का बॉल होता है खराब हो चुका है, ये आवाज आता है। हम लोग को ले जाना पड़ेगा लेग में। अभी दोनों बेरिंग चेंज करना पड़ेगा। ये बेरिंग का फॉल्ट है, तो इस बेरिंग के लिए पूरा इंजन खोलना पड़ा हम लोग को। तो फिर बेरिंग के लिए घर घर आवाज़ निकल गया था। तो कंफर्म हो गया 100% बेरिंग का प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड्स ये आप हम लोग ले जाएंगे अभी लेस में, लेस से बेरिंग चेंज कर देंगे। बेरिंग का फॉल्ट था, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम के लिए हम लोग को पूरा इंजन खोलना पड़ा। तो फिर तो अब लेग में जाके न्यू डाल के फिर फिटिंग करेंगे। टाइम मिलेगा तो फिटिंग का वीडियो बनाएंगे, अगर टाइम नहीं मिलेगा तो नहीं बना पाएंगे। तो साउंड सुना देंगे फिटिंग होने के बाद। साउंड जो घरघरिया साउंड था वो कैसा साउंड था वो बता देंगे इस तरह के। तो फिर वीडियो आज के लिए यहीं पे एंड करते हैं।